महासागर तले डार्क ऑक्सीजन सूर्यालोक बिना उत्पन्न हेउछि अम्लजान। समुद्र चट्टाणरे धातुर छोट छोट नोडुल्स बा पिंड द्वारा हेउछि उत्पन्न। एही घटना एबे वैज्ञानिकଙ୍କୁ चकित करिछि। उत्तर प्रशांत महासागरर क्लारियन क्लिप्टन जोन रे विशाल क्षेत्र रे विस्तृत अम्लजान उत्पन्नकारी एही छोट धातव पिंड ठाब होइछि। आमे श्वासक्रिया ग्रहण करुवा प्राय अधा अम्लजान महासागर आसे। सामुद्रिक उद्भिदों द्वारा फोटोसिंथेसिस रु एठारे अम्लजान उत्पन्न हुए। हेले महासागरर 5 किलोमीटर गभीर को सूर्यालोक जाइपारे नाही। एभली स्थिति रे प्राकृतिक धातव पिंड द्वारा अम्लजान उत्पन्न हुए, जहाँ समुद्र जल H2O को उद्जान और अम्लजान रे विभाजित करे। अनेक खनि कंपानी एही नोडुल गुड़िकु संग्रह करने योजना करुछंती, किंतु यह सद्य आविष्कृत अम्लजान उत्पन्न प्रक्रिया रे बाधा सृष्टि करिब। नोडुल्स उत्पन्नकारी अम्लजान उपरे निर्भरशील सामुद्रिक जीवन को मध्य क्षति पहुंचाइब। जदि आपण समुद्र जल रे एक बैटेरी पकाइबे सेथिरु गैस रो फटका बाहरिबो। एहार कारण हेउछि वैद्युतिक प्रवाह समुद्र जलरु उद्जान और अम्लजान रे विभाजित करिबो। गवेषक माने एही थियोरी को लैब रे परीक्षा कले। आळु आकृतिर धातव पिंडगुड़िकु समुद्र तळु संग्रह करी सेगुड़िकर अध्ययन कले। भूपृष्ठ रे प्रत्येक धातव पिंडर वोल्टेज को सेमाने मापिले। विशेष करी सेगुड़िकर वैद्युतिक प्रवाहर सामर्थ्य को परीक्षा कले। पारंपरिक ए आकार बैटेरी रो वोल्टेज सह यह आपाततः समान थिबा सेमाने जानिबाकु पाइले। एहार अर्थ समुद्र सज्जारे थिबा एही नोडुल समुद्र जल को उद्जान और अम्लजान रे विभाजित करिबा पई विपुल मात्रा रे वैद्युतिक प्रवाह उत्पन्न हेउछि। स्कॉटिश एसोसिएशन फॉर मेराइन साइंस रो प्रोफेसर एंड्रू स्वीटमैन प्रथमे 2013 मसियारे एही प्रक्रिया को देखिथिले। स्वीटमैन और तांको सहकर्मी माने हवाई और मेक्सिको मध्यरे गभीर समुद्र अंचल रे एही अध्ययन करिथिले। समुद्र जल रे मिश्रित धातु जेतेबेले सामुका खोल किंबा अन्य अवशेष उपरे जमा हुए नोडुल्स पिंड सृष्टि हुए। एही प्रक्रिया लागि अनेक कोटी वर्ष लागे। एही धातव पिंड गुड़िकरे लिथियम, कोबाल्ट और कॉपर भली धातु निहित थाए। ए समस्त बैटेरी प्रस्तुति पई आवश्यक। अध्ययनटी नेचर जियोसाइंस पत्रिका रे प्रकाश पाइछि। ब्यूरो रिपोर्ट, प्रमेय न्यूज 7 डिजिटल।